નમસ્કાર ધોરણ દસના વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારું હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર ચૌદમાં છે મેરી મા એમનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન જોવાના છીએ સાથે સાથે એક વાત કરી દઈએ નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર અન્ય પાઠના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની લિંક આપેલી છે તથા જો તમારે આ સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની પીડીએફ જોઈતી હોય તો એમના માટે આપણી એપ્લિકેશનની લિંક પણ ત્યાં આપવામાં આવેલી છે તો ચાલો મિત્રો શરૂઆત કરીએ નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર એક એક વાક્ય મેં લીખીએ જેમાં પહેલું बिस्मिल की माता जी का सबसे बड़ा आदेश क्या था तो बिस्मिल की माता जी का सबसे बड़ा आदेश था कि किसी की प्राण हानि न हो बीजू बिस्मिल की एकमात्र इच्छा क्या थी तो की एकमात्र इच्छा थी कि पूर्वक माता के चरणों की सेवा करके अपना जीवन सफल बनाए त्रीजू बिस्मिल ने नामे में हस्ताक्षर क्यों नहीं किए तो वकालत नामे पर पिता के अंगूठे हस्ताक्षर करने थे, आ, करने थे और यह धर्मों के विरुद्ध था इसीलिए उन्होंने हस्ताक्षर नहीं किए चौथु से बिस्मिल की माताजी के विचार पहले की अपेक्षा अधिक उदार कब हो गए थे? जब ने आर्य समाज में प्रवेश किया तब बिस्मिल की माताजी के विचार पहले की अपेक्षा अधिक उदार हो गए थे प्रश्न बीजो है निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखे जमा पहलू बिस्मिल को अपनी एकमात्र इच्छा क्यों पूरी होती दिखाई नहीं दे रही थी तो बिस्मिल की एकमात्र इच्छा थी कि श्रद्धापूर्वक माता के चरणों की सेवा कर अपना जीवन सफल बनाए लेकिन बिस्मिल को फांसी की सजा सुनाई गई और वे जेल में चले गए इस तरह बिस्मिल को अपनी एकमात्र इच्छा पूरी होती दिखाई नहीं दे रही थी बीजू अंतिम समय के लिए बिस्मिल अपनी माँ से क्या वर मांगते हैं तो अपने अंतिम समय के लिए बिस्मिल अपनी माँ से यह वर मांगते हैं कि अंतिम समय में उनका हृदय किसी प्रकार के विचलित न हो और वे माँ के चरण कमलों को प्रणाम कर परमात्मा का स्मरण करते हुए शरीर का त्याग करें। त्रीजु से गुरु गोविंद सिंह की पत्नी ने अपने पुत्रों के बलिदान पर मिठाई क्यों बांटी तो गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों ने धर्म की रक्षा करते हुए प्राण त्याग दिए थे गुरु गोविंद सिंह की पत्नी को जब यह पता चला कि चला तो वे बहुत प्रसन्न हुई और उनको अपने पुत्र पर गर्व हुआ और अपने पुत्रों के बलिदान पर गुरु गोविंद जी की पत्नी ने मिठाई बाटी चौथु से बिस्मिल की मां ने शिक्षा प्राप्त करने के लिए क्या क्या प्रयत्न किए तो बिस्मिल के जन्म के पाँच सात साल बाद बिस्मिल की मां ने हिंदी पढ़ना शुरू किया घर का सारा काम करने के बाद जो समय मिलता था उसमें वह पढ़ाई लिखाई करती थी आसपास रहने वाली औरतों से हस्ताक्षर अक्षर ज्ञान लेना शुरू किया था इस प्रकार बिस्मिल की मां ने शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रयत्न किए थे प्रश्न त्रन है निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्य में उत्तर लिखिए जेमा पहलू बिस्मिल की आध्यात्मिक धार्मिक और सामाजिक उन्नति में उनकी माँ का योगदान रहा तो जो बिस्मिल की आध्यात्मिक धार्मिक और सामाजिक उन्नति में उनकी माँ का बहुत बड़ा योगदान रहा था जीवन की हर अच्छी बुरी परिस्थिति में उनकी माँ ने पूरी तरह से सहयोग किया था अपनी माँ के उपदेश बिस्मिल के लिए देववाणी के समान थे अपनी मां के कारण ही उन्हें सेवा समिति में कार्य करने की प्रेरणा मिली लखनऊ कांग्रेस में शामिल होने के लिए भी उनकी मां ने ही खर्च की खर्च दिया था कभी प्यार से तो कभी हल्की डांट से मां ने बिस्मिल में कई तरह के सुधार किए थे इस तरह बिस्मिल की मां ने बिस्मिल की आध्यात्मिक धार्मिक और सामाजिक उन्नति में योगदान देकर उनका मार्गदर्शन किया था बीजू बिस्मिल के चारित्रिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए तो बिस्मिल के चरित्र पर उनकी माता का विशेष प्रभाव था बिस्मिली बिस्मिल जी धर्म के विरुद्ध कुछ भी नहीं करते थे वे अपने जीवन में हमें सत्य का आचरण करते थे चाहे कुछ भी हो जाए वे हमेशा सत्य बात कह देते थे बिस्मिल जी की माता जी का हमेशा यह आदेश रहा था कि किसी भी कभी भी किसी भी कहीं भी हानि न हो उनके इस उपदेश का पालन करने के लिए बिस्मिल जी को एक दो बार अपनी प्रतिज्ञा भी भंग करनी पड़ी थी बिस्मिल जी की माता जी ने उनकी आध्यात्मिक धार्मिक और सामाजिक उन्नति में उनकी माँ का बहुत बड़ा योगदान रहा था अपनी माता जी के चरणों की सेवा करना ही बिस्मिल जी के लिए जीवन को सफल बनाने के समान था त्रिजू आपको बिस्मिल बिस्मिल जी की माँ के किन गुणों ने सबसे अधिक प्रभावित किया और क्यों तो बिस्मिल जी की माता एक आदर्श माता थी वे हमें सत्य में विश्वास रखने वाली महिला थी बिस्मिल जी के चरित्र निर्माण में उनकी माता का सबसे बड़ा योगदान था बिस्मिल जी की माँ का सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाला गुण था उनकी शिक्षा ग्रहण करने के प्रति रुचि और किसी भी परिस्थिति में अपने बेटे का सहयोग करना शादी के बाद उन्होंने अपने पड़ोस की महिलाओं से पढ़ना लिखना सीखा पढ़ाई करने के कारण ही वे आर्य समाज की विचारधाराओं को समझने लगे। माँ के सहयोग से ही बिस्मिल ने देश सेवा और बलिदान की भावना जागृत हुई किसी किसी भी भी उम्र में, किसी भी में परिस्थिति आप शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं और अपनी आने वाली पीढ़ी का चरित्र निर्माण कर सकते हैं। बिस्मिल जी की माता इसका सही उदाहरण है निम्नलिखित शब्दों के विरोधार्थी अथवा तो विलोम शब्द लिखिए विरोध नु समर्थन खर्च नु बचाव આરંભ નું થશે અંત ઉત્સાહ નું થશે અતોત્સાહ સદવ્યવહાર નું થશે દુર્વ્યવહાર ઉત્તર નું થશે પ્રશ્ન નિમનલખિતના પર્યાયવાચી શબ્દ એટલે કે સમાનાર્થી શબ્દ લખવાનો છે મા તો માતા જનની સંકટ તો મુસીબત ઉત્સાહ તો નિરુત્સાહ સદવ્યવહાર તો દુર્વ્યવહાર અને ઉત્તર તો પ્રશ્ન આ તો આપણે હમણાં જોયું વિરુદ્ધાર્થીમાં ઓકે પર્યાયવાચી શબ્દ અહીંયા છે થોડું આ અલગ થઈ ગયું સંકટ મુસીબત વાળું અહીંયા તો વિરુદ્ધાર્થી શબ્દ પાછા આવી જાય છે જો અહીંયા સંકટ તો મુસીબત સત્ય તો સચ ઋણ તો કર્જ અને પરમાત્મા તો ઈશ્વર અર્થ કી દ્રષ્ટિ છે વાક્ય કે પ્રકાર બતાઈએ મેં બડે ઉત્સાહ કે સાથ સેવા સમિતિ મેં સહયોગ દેતા થા તો વિધાનાર્થક વાક્ય છે જબ મેં તુમસે નહીં મિલ અબ મેં તુમસે નહીં મિલ સકતા નિષેધાર્થક વાક્ય છે નિષેધ કરે ચૂકા શકુંગા તો પ્રશ્નાર્થ વાક્ય તો મિત્રો આ હતું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન થેન્ક યુ વેરી મચ ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત